नमस्कार देवी और सज्जनों, आज की फटाफट मिनी ब्लॉग में आपका स्वागत है। तो ये हमारे राजा भैया जो अपनी फटफटियाँ निकालते हुए और निकल पड़ते हैं हम सैर करने पूरी दुनिया भर की। जय श्री शनिदेव। तो इधर सनलाल चौक से हम होते हुए बच्चा हमें चोर की निगाहों से देखते हुए इसके बाद हम जा पहुँचे मुथूट फाइनेंस। मुझे किडनी बेचकर आईफोन 16 प्रो मैक्स जो लेना था। फिर क्या था, फटफटिया की चाबी उठाई और निकल दी अपना मुँह लेके सेंट्रियो मॉल गए। शंकर भाई हमारे एस्केलेटर पर घूमते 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 मरने की हालत में हो चुके थे। सेंट्रियो मॉल का सेंटर कुआं जैसा दिखने वाला, मन करा था यहाँ से छलांग मार लूँ, लेकिन फिर सोचा जान बहुत प्यारी है। आज का छोटा मोटा व्लॉग यहीं पे ख़त्म करते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।